आप लोगों ने शोले फिल्म के डाकुओं का खौफ तो देखा ही होगा, पर लेकिन आज मैं आपको यूट्यूब के क्रिंज डाकुओं से मिलाऊंगा आपको। डाकू कोई है? उस्ताद 2 मुर्गे आ रहे हैं। अंधे देख नाचू डाकू, जब हमला करें नाचिए मत। आदत है। अबे ये क्या कर रहे हैं? भाई ये पहले डाकू है जो कि डाकू कम और भिखारी ज्यादा लग रहे हैं, और ऊपर से ये नाच तो ऐसे रहे हैं जैसे इनके चूतड़ में किसी ने वाइब्रेटर फिट कर दिया हो। एहे एहे। मैं हूँ डाकू उली सिंह, सबसे ज्यादा शक्तिशाली हूँ। मैं नहीं मानता कि तुम लोग सबसे ज्यादा शक्तिशाली हो। बस भाई हो गया अपना, इससे ज्यादा वीडियो देखने की जरूरत नहीं है हमें, क्योंकि यहाँ पर अपने ईशान अली अपने सोए हुए मोटिवेशन से इन डाकुओं को सुधार डालेंगे। ये बड़ी अच्छी बात कही आप।